अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो इस होम रेमेडी सिरप से महज 3 दिनों में आप अपने फेफड़ों को पूरी तरह से साफ़ कर देंगे और ये बिल्कुल नेचुरल तरीके से स्मोक लंग्स को डिटॉक्स करने का एक्सलेंट सोर्स है और आपको हर तरह के रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम यानी सांस से जुड़े हुए मसाइल से निजात दिलवाता है। तो दोस्तों, हम सब जानते हैं कि सिगरेट कितना नुकसानदेह होते हैं और अगर आप भी लॉन्ग टर्म चेंज स्मोकर हैं तो आपके फेफड़ों को भी यकीनन साफ़ करने की ज़रूरत है। तो इसको बनाने के लिए आपको इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होगी। तो उसके लिए हमें चाहिए पहली चीज़ वो है जिंजर यानी अदरक। तब यार अदरक एक कुदरती रूट है जो कुदरती तौर पर खांसी को ठीक करने के लिए और सांस से जुड़े हुए मसाइल को ठीक करने के लिए इंतहाई मुफीद है। तो अदरक को आप छोटे छोटे पीसेस में काट लेना चाहिए और इसके छिलक को भी उतार दें। तो यार अदरक को फेफड़ों की हिफाजत के लिए भी मुफीद समझा जाता है। तब यार इसके अलावा अब हमारा दूसरा इंग्रेडिएंट है गार्लिक यानी लहसुन। तो यार गार्लिक आपने 60 ग्राम लेना है और इसका आपने इसका भी छिल उतार देनी है। तो इसकी छिल उतारने के बाद ये आपके पास 50 ग्राम रह जाएगा। तो इसको भी आप छोटे छोटे पीसेस में काट दिएंगे। अब हमारा तो तीसरा अगला इंग्रेडिएंट है वो है ओनियन यानी प्याज। तो प्याज ओनियन के भी छिलों को आप उतार दें और प्याज को आपकी फेफड़ों की सेहत के लिए अच्छा माना जाता है। तब इसको आपने भी बारीक स्लाइस में टुकड़ों में काट देना है और ये भी सांस के बीमारियों के लिए कुदरती तौर पर दवा के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। तो इसलिए आपको चाहिए कि ओनियन जूस का इस्तेमाल करें। तो व्यास इसके बाद आपको चाहिए 350 ml पानी और पानी के साथ साथ ही अगली चीज़ आपको चाहिए वो है पिसी हुई हल्दी कुरकुम है। तो हल्दी भी आपके फेफड़ों की सेहत के लिए और स्मोक लंग्स के लिए इंतहाई मुफीद समझी जाती है। तो अब हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है लेमन। तब यार लेमन को भी आपने छोटे छोटे क्यूब में काट देना है और अब इस रेमेडी को तैयार करने के लिए हमको एक खाली पैन की ज़रूरत पड़ेगी। अब इसमें हम जिंजर और लहसुन को डालेंगे और इसके बाद जो हमने चॉप किया हुआ प्याज वो भी इसमें ऐड करेंगे और अब इसमें ऐड करेंगे पानी। अब इसको कवर कर लेंगे। अब इसको कवर करने के बाद इसको हम हीट के ऊपर रखेंगे और इसको आपने बॉयल करना है। इसको आपने 15 मिनट तक बॉयल करना है। जब 15 मिनट के बॉयल हो जाए तो इसमें आपने 2 चम्मच हल्दी के ऐड करना है और उसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। इसको अच्छी तरह मिक्स करके आपको इसको फिर कवर कर दें और उसको 10 मिनट तक और मज़ीद बॉयल करना है। अब इसको बॉयल करने के बाद आप इसको ठंडा करना है और ठंडा करने के बाद आपने एक जार लेना है और छन्नी से इसको निकाल देना है और एक जार में महफूज कर लेना है। इस तमाम को जार में महफूज कर लें और अब इसके बाद हमने जो लेमन के क्यूब्स काटे थे अब वो इसके अंदर आप लोगों ने ऐड कर लेने हैं। तमाम वो क्यूब इसके अंदर ऐड कर लेने और इसके बाद इसको आपने कवर कर लेना है। तब यार इसको बनाकर आप रेफ्रिजरेटर में के अंदर भी स्टोर कर सकते हो और इसको आप 10 दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं। तब यार इसको आपने अब लेने कैसा है, आपने 2 चम्मच सुबह खाली पेट आपने इस सिरप के लेने हैं। तब यार अगर ऐसा करो, अगर 3 दिन तक आप इस्तेमाल करोगे तो आपको खुद ही फ़र्क वाज़े हो जाएगा और तमाम बलगम और जहरीले मादे आपके फेफड़ों से बाहर निकलना शुरू हो जाएंगे। और मैं अगर आप 8 से 10 दिन तक अगर इसको इस्तेमाल करोगे तो पूरी तरह से आपके लंग्स डिटॉक्स हो जाएंगे और बाकी साथ साथ अपने फेफड़ों को भी इससे सेहतमंद रख सकते हैं। तो ये देखो वीडियो थी, आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। फिर मिलूंगा नई वीडियो के साथ। आपका दोस्त शफकत सुल्तान। अल्लाह हाफिज़।